Hello class 3rd, welcome you all again in my science class. Today we will start a new chapter from your science book, that is lesson number 9, and the name of the lesson is Water as a Resource, part 1. So let's start. Water is important for living. Without the water, no one can survive on the earth. We use water not only for drinking but also for bathing, brushing our teeth, washing clothes, cleaning our utensils and preparing our food too. It means water ka use hum log peene ke saath saath nahane mein, apne teeth ko brush karne mein, clothes ko wash karne mein, bartanon ko clean karne mein aur saath saath food ko cook karne mein bhi use karte hain. Water is also used in agriculture and industries. There are various sources of water in nature like the seas and oceans. There are various sources of water in nature like the seas and oceans, rivers, ponds and rainwater. It means we can get the water from the seas, oceans, rivers, ponds and the rainwater. But a large part of this water cannot be used by us as it is salty. You know children, our earth has a lot of water, but we cannot use all the water because very large amount of water is available in the sea and the ocean. And do you know children, we cannot use the water of the sea and ocean because it is salty. It means, iska matlab hai, कि सी और ओशन इनके वाटर में साल्ट ऐड होता है, मींस उसका पानी खारा होता है जो कि हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते. द वाटर फ्रॉम अदर सोर्सेज आल्सो हैज टू बी प्यूरिफाइड बिफोर वी कैन यूज इट फॉर वेरियस डेली एक्टिविटीज. लेकिन ऐसे वाटर को डेली एक्टिविटीज में यूज करने से बिफोर प्यूरिफाई करना पड़ता है. Change of states of water. We have learned in the previous chapters that water can exist in all the three states, that is solid ice, liquid water and gas water vapor. Jab water freeze hone ke baad ice banta hai, that is the solid state of water, aur jab wo liquid form mein hota hai, means water form mein hota hai, that is the liquid state of water, and jab water ki vapor banti hai, means bhaap banti hai, then that is known as the gaseous state of the water. It means we are telling that water is present in three states, that is solid, liquid and gas. We have also learned that these states are interchangeable. You know children, water ki ye jo three states hoti hain, ye aapas mein ek dusre mein convert ho sakti hain. So now you will think how it is possible. In the process of interchanging, heat plays very important role. It means heating ya cooling ke zariye hum water ki different state ko aapas mein badal sakte hain. So now we will study about the evaporation. The process by which a liquid changes into a gas is called evaporation. It means evaporation wo process hai जिससे लिक्विड गैस में कन्वर्ट होता है. एंड वन मोर थिंग दैट इवेपोरेशन बिकम्स फास्टर इफ वी हीट द लिक्विड. इट मींस लिक्विड में इवेपोरेशन तो होता है, लेकिन अगर हम उस लिक्विड को हीट कर दें तो इवेपोरेशन की प्रोसेस फास्ट हो जाती है. नाउ सी द एक्टिविटी नंबर 1. फिल अ कंटेनर विथ वाटर. इट मींस यू हैव टू टेक वाटर इन अ कंटेनर and after that with the help of an adult place it on a burner to heat it. Let the water boil. Now we have to wait, that water will take few time to get boil. You will see a gas rising up from the surface of the water. Thodi hi der mein aap dekhenge ki jaise jaise water heat hoga, water ke upar se vapor nikalne lagengi, gases rise hone lagengi. Where is this gas coming from? Have you ever thought ki ye gas kahan se aayi? Actually, this is the process of evaporation.
The gas in the above activity is actually water vapor. इस पूरी एक्टिविटी में जो गैस ऊपर आ रही है वो एक्चुअली में वाटर की वेपर है. द वाटर इन द कंटेनर इज इवेपोरेटिंग एंड चेंजिंग इनटू द वाटर वेपर. क्योंकि इस प्रोसेस में हम लोग उस कंटेनर को हीट कर रहे हैं, तो हीट होने की वजह से वाटर को गर्मी मिली और इस गर्मी की वजह से वो वाटर जो है वो कन्वर्ट हो गया वाटर वेपर में. दिस इज इवेपोरेशन. इन नेचर इवेपोरेशन इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस. डू यू नो चिल्ड्रन, हमारे नेचर में प्रकृति में इवेपोरेशन हमेशा ही चलता रहता है. वाटर फ्रॉम द सर्फेस ऑफ ऑल द वाटर बॉडीज कीप्स गेटिंग इवेपोरेटेड इन टू द एटमोस्फियर. हमारे अर्थ पे हर बहुत सारी जगहों पर वाटर है और ये वाटर अपने आप स्लोली स्लोली वेपर में कन्वर्ट होता रहता है. इट मीन्स इवेपोरेशन की प्रोसेस होती रहती है. नाउ यू कैन थिंक, जब वाटर वेपर में नेचुरली कन्वर्ट होता रहता है तो ये वेपर कहाँ जाते हैं? सो लिसन चिल्ड्रेन, ये वेपर कहीं और नहीं जाते बल्कि हमारी सराउंडिंग के एटमॉस्फेयर में ही होते हैं. आवर वेट क्लोथ्स बिकम्स ड्राई बिकॉज द वाटर इन देम गेट्स इवेपोरेटेड इन टू द एयर. गीले कपड़े कैसे सूख जाते हैं? गीले कपड़े इसलिए सूख जाते हैं बिकॉज उन कपड़ों में जो वाटर होती है वो स्लोली स्लोली वाटर वेपर में कन्वर्ट होके एटमॉस्फेयर में चली जाती है. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज कंडेंसेशन. बिफोर स्टार्टिंग द डिटेल ऑफ कंडेंसेशन, आई वुड लाइक टू से दैट इट इज जस्ट अपोजिट प्रोसेस ऑफ इवेपोरेशन. इन द इवेपोरेशन वी स्टडीड that how the water converted into the water vapor, and condensation is opposite of evaporation. It means condensation is the process by which a gas changes into liquid. It means the process by which a gas changes into liquid on cooling is called the condensation. Now see the activity 2. With the help of an adult, hold a cold steel plate with a pair of tongs over the boiling water in activity 1. It is saying कि activity 1 में जो water boil हो रहा था, means evaporation की process हो रही थी, अब हम same container के ऊपर, it means जिसमें से water boil होकर के vapor बन के उड़ रहा है, उसके ऊपर हम एक tongue की help से और किसी adult की presence में एक plate, steel की plate को बिल्कुल picture के जैसे उस कंटेनर के ऊपर ले जाएंगे. सो यू नो वॉट यू विल सी, डेफिनेटली यू विल सी टाइनी ड्रॉपलेट्स ऑफ वॉटर बींग फॉर्म्ड ऑन द प्लेट. एज यू कैन सी इन द पिक्चर कि जैसे ही वो प्लेट उस कंटेनर के ऊपर जाती है, प्लेट के ऊपर छोटे छोटे ड्रॉप्स बनने लगते हैं. वेयर हैव दीज ड्रॉप्स कम फ्रॉम? अब सोचिए कि ये वॉटर ड्रॉप्स कहाँ से आई. When the water vapor rises up and comes in contact with a cold object, it condenses into liquid water. Actually, में होता ये है कि जो water vapor में convert होकर के ऊपर उड़ता है, जैसे ही वो एक steel की ठंडी plate के touch में आता है, coldness को पाकर वो वापस से vapor से liquid में convert हो जाता है. It means activity 2 is showing the process of condensation. There is water vapor present in the atmosphere around us. हमारे atmosphere में water vapor present होता है. क्यों children? Definitely होता है, क्योंकि इतने सारे कपड़े सूखते हैं, इतने सारे water sea से ocean से भाप बन करके उड़ता है. We can see this water vapor condensing in the form of water droplets on glass ऑफ कोल्ड वाटर. अब अगर आप चाहते हैं कि उस वाटर वेपर को कंडेंस करके आप देख सकें, तो उसका एग्जाम्पल ये है कि अगर आप एक किसी ग्लास में ठंडा पानी रखेंगे तो आप देखेंगे कि उस ग्लास के बाहर बहुत सारी छोटी छोटी वाटर की ड्रॉप्स कलेक्ट हो जाती हैं. ये वाटर ड्रॉप्स कहीं और से नहीं बल्कि एटमोस्फियर में पहले से प्रेजेंट वाटर वेपर की होती हैं जो
ग्लास की कोल्ड सरफेस को टच करके कंडेंस हो जाती हैं, जो हमें ग्लास के ऊपर छोटी छोटी बूंदों की तौर पे दिखाई देती हैं। इमेजिन चिल्ड्रेन कि जब आप फ्रिज से कोल्ड बॉटल्स को बाहर रखते हैं तो कुछ ही मिनट्स के अंदर आप देखते हो कि वाटर बॉटल्स के ऊपर बहुत सारी छोटी छोटी ड्रॉप्स बन जाती हैं। नाउ आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड कि ये वाटर वाटर बॉटल के अंदर से बाहर नहीं आता, बल्कि एटमॉस्फेयर में जो वेपर प्रेजेंट थी वो ठंडी सरफेस की वजह से कंडेंस हो जाती है। सिमिलरली द ड्यू वी सी ऑन द ग्रास एंड लीव्स इन द मॉर्निंग इज कंडेंस्ड वाटर वेपर फ्रॉम द एयर। इसी तरीके से जब हम लोग बहुत बार मॉर्निंग में देखते हैं कि घास पर और प्लांट की लीव्स पर छोटी छोटी ओस की बूंदें इकट्ठा होती हैं, तो वो भी इसलिए होती हैं क्योंकि दिन भर जो एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर कलेक्ट होता है वो नाइट में एटमॉस्फेयर में ठंड होने की वजह से कंडेंस होके छोटी छोटी ड्रॉप्स में कन्वर्ट हो जाता है। नाउ वी विल स्टार्ट अबाउट द वॉटर साइकिल। इट मीन्स दिस इज अ साइकिल ऑफ वॉटर। द वॉटर ऑन द सर्फेस ऑफ वॉटर बॉडीज लाइक सीज, रिवर, लेक्स एंड पॉन्ड्स गेट हीटेड अप ड्यू टू द हीट ऑफ द सन। यू नो चिल्ड्रेन वेरी वेल दैट कि समुद्र का पानी, नदियों का पानी, झील का पानी, तालाब का पानी, ये सब ओपन एरिया में होते हैं और सन डेली ही राइज होता है। इट मीन्स सन की गर्मी की वजह से इन सारे वाटर बॉडीज से ऊपर की लेयर का वाटर स्लोली स्लोली इवेपोरेट हो करके एटमॉस्फेयर में जाता ही रहता है। वाटर वेपर राइजेज अप इन द एयर। ये वाटर वेपर धीरे धीरे ऊपर जाता ही रहता है। व्हेन इट रीचेज अ सर्टेन हाइट इट स्टार्ट कूलिंग डाउन। कुछ दूर जाने के बाद ये धीरे धीरे ठंडी होने लगती है। नाउ इट कंडेंसेस टू फॉर्म स्मॉल ड्रॉपलेट्स ऑफ वाटर। और जैसा कि आपने पहले ही पढ़ा है कि जैसे ही वाटर वेपर ठंडी होती है, इट मीन्स वो ठंडी चीजों के टच में आती है, वो वाटर की वेपर कंडेंस होके छोटे छोटे वाटर की ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट होने लगती है। मैनी वाटर ड्रॉपलेट्स कम टूगेदर टू फॉर्म क्लाउड्स। बहुत सारे छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स एक साथ इकट्ठा होकर के ही क्लाउड्स बनाती हैं। तो चिल्ड्रेन आप समझ गए कि क्लाउड्स फॉर्मेशन कैसे होता है। व्हेन द क्लाउड्स गेट हैवी विथ वाटर द वाटर ड्रॉपलेट्स फॉल डाउन इन द फॉर्म ऑफ रेन। और जब यही बादल धीरे धीरे वाटर ड्रॉपलेट्स को इकट्ठा कर लेता है, बहुत सारे वाटर ड्रॉपलेट्स इकट्ठा हो जाते हैं, तो ये बहुत हैवी हो जाता है। इट मीन्स अब वो वाटर की लोड को संभाल नहीं सकता। सो उस केस में वो वाटर ड्रॉपलेट्स वापस से अर्थ पर आने शुरू हो जाते हैं इन द फॉर्म ऑफ रेन, यानी तब बरसात होती है। इफ द टेम्परेचर इज वेरी लो, और अगर कहीं टेम्परेचर किसी रीजन से बहुत कम हो गया, मीन्स ठंड बहुत हो गई, द वॉटर ड्रॉपलेट्स फॉल डाउन इन द फॉर्म ऑफ स्नो। तो जो पानी की बूंदे बादल के अंदर इकट्ठा थी, कलेक्ट थी, वो वॉटर ड्रॉपलेट्स कन्वर्ट हो जाते हैं आइस में, और उस केस में स्नो फॉलिंग होती है। नाउ सी द पिक्चर ऑफ वॉटर साइकिल। इट मीन्स वॉटर साइकिल हमको ये समझाता है कि कैसे हमारे अर्थ पे प्रेजेंट वाटर वेपर बन के एटमॉस्फेयर में जाता है और फिर स्लोली स्लोली वही वाटर की वेपर कंडेंस होके बारिश के फॉर्म में नीचे आती है। व्हेन द रेन वाटर कम्स डाउन इट फिल्स बैक द वाटर बॉडीज। यही पानी जब बारिश होके नीचे आता है तो ये नदियों में, तालाबों में, झीलों में या फिर सागरों में चली जाती है। सम ऑफ दिस वॉटर सीप्स इन टू द ग्राउंड। इसके अलावा कुछ वॉटर हमारे ग्राउंड में सीप होता है, इट मीन्स ग्राउंड उसको सोखती है और वो धीरे धीरे सीप करके मीन्स रिस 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 के मिट्टी के बहुत अंदर चला जाता है, बहुत नीचे चला जाता है, और नीचे बहुत सारा वाटर कलेक्ट होता है, तो उसे हम ग्राउंड वाटर कहते हैं। और जब हम बोरिंग के जरिए या हैंडपम्प के जरिए जब उस वाटर को बाहर निकालते हैं तो वही हमें पीने के यूज में भी आता है। द वाटर फ्रॉम द वाटर बॉडीज अगेन फॉर्म्स वाटर वेपर व्हेन हीटेड बाय द सन, थस फॉर्मिंग अ साइकिल। अब देखिए, जमीन अर्थ का वाटर वेपर बन के ऊपर गया,
फिर वो कूल होके क्लाउड बना और कूल होके वापस जमीन पे आया। अब जब वो जमीन पे वापस से आ गया तो सन तो हमेशा ही राइज होता है, सन की हीट हमेशा ही उस वाटर को मिलती रहती है, तो अगेन इवेपोरेशन की प्रोसेस होगी, अगेन वाटर वेपर फॉर्म होगी और वो फिर कंडेंस होके क्लाउड बनाएगी और आफ्टर दैट अगेन रेन होगी। तो इट मीन्स वाटर का ये साइकिल हमारे नेचर में कंटिन्यू चलता ही रहता है, दैट इज नोन एज द वाटर साइकिल। द कंटिन्यूअस प्रोसेस ऑफ चेंजिंग ऑफ वाटर इनटू वाटर वेपर एंड देन बैक इनटू वाटर अगेन इन नेचर इज कॉल्ड द वाटर साइकिल। सो चिल्ड्रेन, I think you could understand now what is evaporation and condensation and how these both processes combined together and make their importance in water cycle. So children, this was all about today. The remaining part of this chapter we will continue in part 2. So that was all about today. Thank you.